क्या आपने कभी देखा है बारिश में भीगता शिवलिंग और उसके बाद हुआ चमत्कार? एक प्राचीन मंदिर था जहां भगवान शिवा का एक चमत्कारी शिवलिंग स्थापित था। कहा जाता है कि उस मंदिर में जो भी सच्चे मन से प्रार्थना करता उसकी मनोकामना जरूर पूरी होती थी। एक दिन अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। मंदिर की छत से पानी सीधे शिवलिंग पर गिरने लगा। लोगों को लगा कि ये एक सामान्य घटना है, लेकिन तभी कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको चौंका दिया। जैसे जैसे बारिश बढ़ती गई, शिवलिंग से एक अलग ही प्रकाश निकलने लगा। मंदिर का वातावरण बदल गया। चारों तरफ एक दिव्य ऊर्जा महसूस होने लगी। कहा जाता है कि उसी क्षण माता पार्वती का दिव्य स्वरूप प्रकट हुआ। उन्होंने भक्तों को आशीर्वाद दिया और यह संकेत दिया कि सच्ची श्रद्धा और भक्ति से हर संकट दूर हो सकता है। बारिश थम गई, लेकिन उस दिन का चमत्कार आज भी लोगों के दिलों में जिंदा है। जहां सच्ची भक्ति होती है, वहां चमत्कार जरूर होता है।